छींक आने पर ब्लेस यू क्यों बोलते हैं? और ये पूरी दुनिया के 7 कॉन्टिनेंट्स के नाम हैं। क्या आपको इनमें कुछ जादू दिख रहा है? और अगर मैं आपसे पूछूं कि ऐसा कौन सा जानवर है जो कभी भी कूद नहीं सकता, तो आपका जवाब क्या होगा? इस वीडियो में आप कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को सुनोगे जिसे देखने के बाद आप बोल पड़ोगे। फैक्ट नंबर 10, ये जो आप सेंटेंस देख रहे हो, द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेजी डॉग, इस सेंटेंस में A to Z तक हर लेटर का यूज़ किया गया है और एक भी लेटर रिपीट नहीं है। फैक्ट नंबर 9, दोस्तों क्या आप जानते हो कि हनी यानी कि शहद कभी भी ख़राब नहीं होता और आप 3000 साल पुराना शहद भी खा सकते हो। फैक्ट नंबर 8, रिदम्स इंग्लिश लैंग्वेज का सबसे लंबा वर्ड है जो कि विदाउट वॉवेल बना है, यानी कि इसमें A-E-I-O-U का यूज़ नहीं किया है। फैक्ट नंबर 7, पिग्स के लिए ये फिज़िकली इम्पॉसिबल है कि वो आसमान की तरफ देख सके, इसलिए पिग्स आसमान की तरफ नहीं देख सकते। फैक्ट नंबर 6, सिक्स्थ सिक शेक्स सिक्स्थ शिप्स सिक, ये इंग्लिश लैंग्वेज में सबसे टफेस्ट टंग ट्विस्टर माना जाता है। हमें नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप ये बोल पाए कि नहीं। फैक्ट नंबर 5, अगर आप इस नंबर को इस नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर बहुत ही इंटरेस्टिंग आएगा। इसका आंसर आप अपनी स्क्रीन पर देख ही सकते हो। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों क्या आप जानते हो कि दुनिया में जितने भी पोलर बेयर्स हैं वो सभी के सभी लेफ्ट हैंडेड हैं, यानी कि वो सब काम अपने लेफ्ट हैंड से ही करते हैं। फैक्ट नंबर 3, ये जो आप दुनिया के 7 कॉन्टिनेंट्स के नाम देख रहे हो, इनमें एक इंटरेस्टिंग बात छुपी हुई है। ये 7 स्पेलिंग एक ही वर्ड से शुरू होती है और एक ही वर्ड पे ख़त्म होती है। फैक्ट नंबर 2, एलिफेंट्स ऐसा इकलौता जानवर है जो कभी भी कूद नहीं सकता। और हाँ, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि जिराफ, गेंडा और हिप्पोपोटामस ज़रूरत आने पर जंप कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में आपका फेवरेट फैक्ट ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और देखते रहिए फैक्ट कंज्यूमर।